चाहिए। ए रज्जाक, रज्जाक इधर लैंड कर रज्जाक, इधर रज्जाक। शिवानी हमारा हेलीकॉप्टर आ गया। फोन रखता हूँ, टाइम मिला तो कॉल करूंगा। पीछे से दाएं। रज्जाक इधर देख। अरे आगे कहाँ जा रहा है? कितना लकी है। मालिक, रज्जाक का ससुराल पास में ही है, वो हमें छोड़कर वहाँ जा रहा है। देखो कॉल कर रहा है मालिक। हेलो रज्जाक, अरे इधर नीचे देख, इधर आ, वापस आ। अरे बाबा आ रहा हूँ, हेलीकॉप्टर से ज्यादा जल्दी तेरे को है। अबे बातें मत कर, लैंड कर जल्दी। एम्बुलेंस आ रही है, साइड में हो जा। अरे तुम सबको लेने आ रहा अरे हूँ। आदि बाबा को लेट आ रहा है, तू दिख नहीं रहा। अब दिखा। दिखा नहीं दिखा। फिर से देख। कहाँ है तू? कहाँ पे है तू? अबे पलटी मारना खजुए। ये क्या ले आया? हाँ, हेलीकॉप्टर उठाने के बजाय लाश वाली गाड़ी उठा कर ले आया। वही चीज़ है, स्पीड के मामले में रफ्तार का भी बादशाह है, बादशाह। मालिक पहले तो ये मान ही नहीं रहा था, फिर टेटुआ दबाया टुक, उसके बाद ये मान गया। आपको 6 बजे पहुंचना है ना, 4:30 बजे पहुंचा दूं तो? नहीं इतनी जल्दी नहीं, 5 मतलब 5 बजे। अच्छा। हाँ। ना 4:30 ना 5:30। खाली भूखो टाइम पास मत कर, अंदर जाके बैठो। चल बेटा। पापा मैं जाकर पीछे बैठता हूँ। आओ कम। ये सुन, गाड़ी को साइड में पार्क कर। अच्छा। हेलो। हेलीकॉप्टर में बैठ गए? और नहीं तो क्या, हम आसमान में जोड़ रहे हैं। कौन और कौन है तुम्हारे साथ? बात करनी है। अब्दुल रजाक बोल रहे हैं। आई एम स्टैनली स्पीकिंग। कैसी इंग्लिश? सुना कैसे लगा? हेलीकॉप्टर में नेटवर्क कैसे आ रहा है? लगता है अभी तक तुम नीचे ही हो। हमारी गाड़ी तो नीचे ही है, लेकिन हमारे सामने जो लेटा है वो हमसे भी जल्दी में था, पहले ही ऊपर पहुंच गया और मेरा भी सत्यानाश करके गया। वो ऊपर पहुंच गया तो तुम कैसे नीचे हो? अभी टाइम नहीं आया ना, जब टिकट कटेगा, कद्दू बटेगा तो हम लोग अपने आप वहाँ पहुँच जाएंगे। हाँ। कुछ गलत बोला क्या? ये कौन लगती थी? मेरे जीजा जी, ये मेरी दीदी।